ये देखिए गाइस, ये गांव का नाम है जहाँ से हमारा ब्लॉग स्टार्ट होगा। और ये आपको आसपास छोटे छोटे गांव, यहाँ पे छोटे छोटे गांव जूम करके दिखाऊंगा दोस्तों, तो काफ़ी दिखेंगे, लेकिन मैं जूम नहीं कर रहा हूँ, आपको इसी तरीके से गांव दिखा रहा हूँ। ये शालिनी यहाँ से, और हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं आकाशवाणी से हमारे आकाश केस्टवाल जी, जो आप बहुत स्मार्टी लग रहे हैं। आपने देख लिया इनका लुक, चेक मारो भाई, क्या हीरो लग रहा है भाई अपना, वेरी नाइस। अब आगे का सफ़र आपके साथ। हम आज जा रहे हैं, हम महागढ़ मंदिर जा रहे हैं दोस्तों। महागढ़ मंदिर तक का आज का हमारा ये सफ़र रहेगा, और वीडियो काफ़ी एचडी और क्लियर बन रही है, तो मज़ा आ रहा है इसको देखने में। अबे यार भाई वीडियो बन